यौन उत्पीड़न के आरोपी पाखंडी चैतन्यानंद का अब दुबई कनेक्शन सामने आ गया है। ये खुलासा उसकी चैट से हुआ जिसमें दुबई के एक शेख को लेकर भी जानकारी मिली। छात्राओं से अश्लील चैट, छात्राओं की तस्वीरें खींचने के साथ साथ वो दुबई में भी लड़कियों की सप्लाई करता था और इस खुलासे के बाद बहरूपिया चैतन्यानंद अब पूरी तरह से कानून के पंजे में फंस चुका है, क्योंकि चैट के जरिए दुबई कनेक्शन भी सामने आया है जिसमें वो दुबई के शेख के लिए पार्टनर की डिमांड कर रहा है। पाखंडी चैतन्यानंद छात्रा को मैसेज करता है कि दुबई का एक शेख पार्टनर चाहता है, क्या तुम्हारी कोई अच्छी दोस्त है? छात्रा इनकार कर देती है तो पाखंडी लिखता है कि ये कैसे संभव है। लड़की फिर इनकार कर देती है। चैतन्यानंद पूछता है कि तुम्हारी कोई क्लासमेट या जूनियर है। इसके अलावा बाबा चैतन्यानंद की छात्रा के साथ एक और चैट सामने आई है। इसमें बाबा छात्रा को गंदे मैसेज भेजता रहा है। बेबी तुम कहाँ हो? गुड मॉर्निंग बेबी, तुम मुझसे नाराज क्यों हो? गुड नाइट मेरी प्यारी गुड़िया, क्या तुम मेरे साथ सोना चाहोगी? जानकारी के मुताबिक पाखंडी चैतन्यानंद छात्राओं को टारगेट करता था। वो व्हाट्सएप के जरिए गंदे ऑफर देता था। फिलहाल आरोपी पुलिस की गिरफ्त में है। अब जो खबर हम आपको दिखाने जा रहे हैं उसे बेहद अलर्ट होकर आपको देखना चाहिए, सुनना चाहिए। मध्य प्रदेश और राजस्थान में खांसी की सिरप पीने से कई बच्चों की मृत्यु का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि कुछ खांसी के सिरप पीने की वजह से दर्जनों बच्चों के लिवर और दूसरे अंग फेल हो गए, जो उनकी मौत की वजह बने। इस खबर से मध्य प्रदेश और राजस्थान ही नहीं पूरे देश में हड़कंप मच गया है। खांसी की ये दवा डेक्स्ट्रोमेथोर्पन ब्रोमाइड सिरप ले रही है मासूमों की जान, जिसकी पुष्टि कर रहे हैं विभिन्न राज्यों से आए मौत के आंकड़े। मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा जिला, किडनी फेलियर से 7 मौत। परासिया इलाके में बीते 25 दिनों का आंकड़ा अपने आप में ये बताने के लिए काफी है कि मामला कितना गंभीर है। इसी तरह राजस्थान में 3 भाई बहनों ने लिया खांसी का सिरप, एक की मौत हो गई और ये सब कुछ हुआ है खांसी के इस सिरप की वजह से, जिसका नाम है डेक्स्ट्रोमेथोर्पन ब्रोमाइड सिरप, जिसे सरकारी अस्पतालों में मुफ्त दिया जाता है। फिर कैसे? इसी कंपनी की दवा की सरकारी अस्पतालों में सप्लाई हो रही है। इस पर मध्य प्रदेश के चिकित्सा अधिकारी कहते हैं, इसमें जो रिस्पॉन्सिबल होंगे, अगर इवन मेडिसिन भी रिस्पॉन्सिबल है तो जो मेडिकल के बनाने वाले हैं, मेडिसिन के बनाने वाले, उन पर भी ड्रग इंस्पेक्टर उन्होंने सैंपल्स लिए हैं। उनके प्रोटोकॉल के तहत जो भी कार्रवाई होगी वो की जाएगी। फिलहाल इन दवाइयों के डिस्ट्रीब्यूशन पर रोक लगा दी गई है और मामले की जांच जारी है। और चलिए अब आपको आज से लागू हो चुके कई बड़े बदलाव की जानकारी हम दे देते हैं। आज से देश में रेलवे टिकट के जनरल रिजर्वेशन की ऑनलाइन बुकिंग के लिए आधार वेरिफिकेशन जरूरी हो गया है और इससे टिकटों की ब्लैक मार्केटिंग जरूर रुकेगी। यूपीआई के जरिए दूसरों से पैसे मांगने की सर्विस यानी P2P कलेक्ट रिक्वेस्ट सिस्टम भी आज से बंद हो चुका है। इस बदलाव से यूपीआई यूजर से ठगी पर रोक लगेगी। आज से 19 किलो वाला कमर्शियल गैस सिलेंडर 16 रुपए 50 पैसे तक महंगा हो गया है, लेकिन घरेलू सिलेंडर के दामों में कोई बदलाव नहीं किया गया है। स्पीड पोस्ट सर्विस भी आज से महंगी हो जाएगी। अब रिसीवर का OTP कंफर्म होने पर ही सामान डिलीवर होगा और इसके लिए प्रति सामान 5 रुपए एक्स्ट्रा प्लस GST देना होगा। और NPS के नॉन गवर्नमेंट सब्सक्राइबर्स अब अपनी पूरी रकम शेयर बाजार में निवेश कर पाएंगे। अभी तक NPS में इक्विटी इन्वेस्टमेंट लिमिट 75% तय थी।